वैसे तुम लोग भी कार्स के बड़े बड़े ब्रांड्स को तो जानते ही होगे, जैसे कि रोल्स रॉयस, BMW, मर्सिडीज, ऐसे ही और भी बहुत सारी लग्जरियस कंपनी। वैसे हाँ, तुम लोगों की कौन सी फेवरेट कंपनी है, एक बार कमेंट्स में बताना जरा। वेल, आज हम देखने वाले हैं कि इनके हुड के अंदर है क्या। पर हाँ, मेरा मतलब इनके इंजन से नहीं है, मेरा डायरेक्टली मतलब है इनकी पर्सनैलिटी से। जैसे कि रोल्स रॉयल्स के अंदर देखने के बाद आपको सिर्फ दिखेगा मनी एंड पावर, और वैसे ही मर्सिडीज बेंज के अंदर भरे है काले कारनामे और गैंगस्टर वाली पूरी वाइब, और BMW में है जंगली घोड़ों की ताकत। टेस्ला के अंदर दिखेगा आपको पूरा AI वर्क। लैम्बोर्गिनी पूरी सांड की ताकत लेकर के बैठी है भाई। कॉवेट ये तो चाइनीज है यार, अबे इसे कौन लेकर के आगे के